हेलो दोस्त। आज हम लोग के पास एगो चाइना मॉडल का मोबाइल आया है। तो इसको हम लोग आज इसका प्रॉब्लम चार्जिंग कनेक्टर में है। तो इसको हम लोग आज देखते हैं। तो हम उससे पहले ही हम मतलब सेट को पहले ही खोल के चेक कर लिए हैं, तो ताकि वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए। ऑलरेडी हम लोग सेट को खोल लिए हैं। अब हम लोग पिन को निकालेंगे। अब थोड़ा इसमें क्लीनर से क्लीन करेंगे। और अच्छा से क्लीन हो गया है। अब हम लोग थोड़ा पेस्ट डाल के अच्छा से बॉल बना लेते हैं। अब हम लोग आयरन से थोड़ा अच्छा से इसको बॉल बनाएंगे। दोस्त थोड़ा जूम कर देते हैं ताकि अच्छा से दिखाई दे। बॉल तो हमारा अच्छा बन गया है। अब थोड़ा क्लीन कर देते हैं। दोस्त हमारा बॉल एक नंबर को बन गया है। अब इससे हम लोग कनेक्टर को थोड़ा ये करते हैं, लगाते हैं। चलिए हम लोग कनेक्टर ले लिए हैं। अब इसमें थोड़ा सोल्डिंग ही कर देते हैं, सोल्डिंग पेस्ट लगा देते हैं।
उसके बाद हम लोग ये करेंगे, सेट करेंगे। इसमें हम लोग इसलिए रंगा लगाते हैं ताकि सेट होने के टाइम मजबूत सेट होता है। लोग अच्छा से लग गया है। अब हम लोग सेट करेंगे। हमारा चार्जिंग पिन जैक लग गया। इसको थोड़ा क्लीन करते हैं। पॉइंट सही है हमारा। हम लोग बैटरी डाल के देखते हैं, चेक करके चार्जिंग कनेक्टर सेट करते हैं। लोग बैटरी लगा लिए हैं। अब हम लोग कनेक्टर लगा के देखते हैं, चेक करते हैं कि बढ़िया से सेट हो कि नहीं। रिचार्ज ले रहा चार्जिंग कनेक्टर। ओके दोस्त, जिसको अच्छा लगे वही लाइक कमेंट कर देना।